सर्द गर्म का असर हो जाने के बाद किसी भी समय, चाहे नमी वाले मौसम में सर्द गर्म का असर हो, अचानक सा सर्द गर्म हो जाए, हल्का बुखार भी रहे, तो ऐसे कंडीशन में होम्योपैथ में एकोनाइट का प्रयोग करना चाहिए। एकोनाइट 200 पावर में हर 1 घंटे पर इसका प्रयोग करने से बहुत ही जल्दी रिलीफ मिल जाता है।